again, she's a practicing counselor, psychologist, and a practicing psychotherapist out of Uttarakhand. इतना दूर से बाहर भी आ रही हैं. और उनकी खासियत है कि she has around 19 license. तो please round of applause. खत्म हो
what am I even doing? इतने घंटे हो गए हैं. Sometimes you just need to take a step back, relax yourself and फिर जब आप बेहतर हो पढ़ने तो अपने आप एक कॉन्फिडेंस आता है. You see things from a fresh perspective. You see things from another perspective. तो लगता है कि हाँ यार ये तो ऐसे नहीं तो ऐसे कर लूँगा. But वो आइडिया आने के लिए you need that time for yourself. To rejuvenate yourself, to reinvent yourself. ये तो ब्रेक लेना इम्पोर्टेंट है. अब ये ब्रेक में चलना क्या है? तो बैठे नहीं रहना है. We have to make a break also productive that later on it can move. And this is not just for exams or padhai or anything. It is even when you are working, you need to take, even for the parents out here, you need to take a while away from your work during the day. Because pura time table pe baithe rehna, laptop ke samne, mouse ke samne, it is not only difficult and strenuous for the brain but also for the body. Because aap ek posture mein baithe rehte ho to body akad jati hai. So what to do in break? One, you can try some brisk walking or just walking aapke ghar mein, corridor mein, thoda niche jaake. Focus on whether it is meditation
करके कहीं कुछ खेलते हुए कुछ कर think about that and just close your eyes and try to think of something very good that will relax yourself also and your eyes also. Listening to songs, music, very important, trust me. I am a practicing art therapist and a part of it is also in, music is also included in it. Jo sounds music se aati hai, it does have relaxing benefits. अगर आपको एकदम डांसिंग म्यूजिक पसंद है तमिल म्यूजिक पसंद है इट डजंट मैटर यू कैन प्ले समथिंग एंड द बेस्ट थिंग इज यू नो व्हेन यू आर स्टडिंग ऑल्सो कई बार यू नो बहुत सारे आंसर्स करने हैं या कुछ करने हैं तो कीप अ टारगेट कीप अ गोल कि मैं एक लॉन्ग आंसर के बाद या एक चैप्टर के बाद आई विल लिसन टू वन सॉन्ग सो इट्स लाइक यू आर गिविंग योरसेल्फ 5 मिनट्स अराउंड 5 मिनट्स का एक गाना होता है सो इन दैट प्रोसेस यू आर लुकिंग फॉरवर्ड टू completing the chapter or the answer, तो इसके बाद मेरे को एक reward मिलेगा जो कि होगा एक 5 minutes का मेरा favorite गाना and that 5 minutes का गाना then acts as your relaxing agent also and at the same time it motivates you again, it pushes you again कि चलो एक और answer करेंगे फिर एक गाना सुनेंगे so ultimately by spending like say you are taking half an hour to do one answer or one hour to do आप उसके बाद एक अपने आप को 5 मिनट्स का एक रिवॉर्ड दे रहे हो बाय लिसनिंग टू योर फेवरेट सॉन्ग व्हिच आल्सो बूस्ट यू पेंटिंग ड्राइंग ये सब ऐसी चीजें हैं हम इसके बारे में आगे बात करेंगे व्हिच अगेन हेल्प्स यू अ लॉट तो अगर आपके पास आप पढ़ रहे हो कीप अ सेट ऑफ कलर्स बिसाइड यू बीच में Use it, just scribble, just color, kuch bhi, take some few colors, express yourself using the colors. If you like drawing and painting, karo. Normal coloring books, jo bachcho ki coloring books milte hai na, wo rakh lo. But just color in between, because that is also a form of expression. Usse sara stress nikalta hai. So you can do that in between. Aajkal bahut sari mandala drawing books milti hai, which are very relaxing. You can get that. Pura nahi karna hai. Do for 5-10 15 20 minutes resume back to your work cooking now as man said bhook lagti hai bahut man karta hai jab padhai kar rahe ho so in the break what you can do is you can try a new recipe or cook something of your choice it can be healthy it can be anything so instead of ordering on Zomato and Swiggy use that as a break to make something And that will be very exciting also. कि चलो break time में मैंने अपना food मैंने अपना बनाया है meal. You can try some things, put some ingredients and eat it. So that becomes productive also. That also helps with your diet also. And at the same time break में एक अच्छा feeling भी आपको लाएगा. You can also catch up with your friends. So it is honestly it is very lonely when you are studying. आप हमेशा सब खुद ही पढ़ते हो. तो कहीं ना कहीं वो लगता है कि यू नो पीपल आर आउट देयर एंजॉय कर रहे हैं घूम रहे हैं फिर रहे हैं सो इट्स ओके टू स्पेंड दैट 10 15 20 मिनट्स टू कैच अप विद अ फ्रेंड या फैमिली मेंबर और कुछ नहीं है अपने मम्मी पापा के पास जाके बैठ जाओ कुछ अपडेट ले लो फिर ग्रैंड पेरेंट के साथ जाके बैठ जाओ थोड़ा कुछ उनकी स्टोरी सुन लो कुछ कर लो इट्स ऑलवेज गुड टू टॉक इट आउट एंड ऑल्सो टू लिसन टू एक नया आपका मन कर रहा है बात करने को मेक दैट कॉल टू योर फ्रेंड बट टाइम में कि हाँ मुझे दो घंटे गॉसिप नहीं करती बैठना है बट 15-20 मिनट्स यू कैन टॉक टू समबडी बिकॉज़ ऑलवेज हमारा मन करता है कि दुनिया हम किसी से शेयर कर सकते हैं हमें जो भी फील हो रहा है सो यू कैन टॉक टू योर फ्रेंड यू कैन ऑल्सो सो देयर आर क्वेश्चनेबल थिंग कि सब पेरेंट्स भी बोल रहे हैं इट इज राइट दैट मोबाइल फोन एक डिस्ट्रैक्शन बन जाता है लेकिन अगर आप डिसाइड करो कि उसको डिस्ट्रैक्शन नहीं रखना है उसको एक अच्छे वे में यूज करना है तो इट्स ओके टू इवन से अगेन आप एक आंसर कर रहे हो एक चैप्टर कर रहे हो तो एक दो रिप्लाई कर दिया कोई एक क्लोज फ्रेंड के साथ बहुत लोगों के साथ चैट नहीं करना है लेकिन इफ यू आर यू नो यू हैव अ क्लोज फ्रेंड हु मेक्स यू फील गुड इन द प्रोसेस ऑफ गिविंग एग्जाम जो समझ सकता है कि आप स्ट्रेस में हो तो इट्स ओके टू सेंड वन रिप्लाई get back to studying but you have to make a conscious choice about it ye nahi ho ki fir aap
चैट करते जा रहे हो ना, बट एक मैसेज भेज दिया, एक पूछ लिया कि कैसा चल रहा है साहब ये वो, इट्स ओके. सो कॉन्शियस अवेयरनेस अबाउट कि हाँ मुझे ये चीज शेयर करनी है तो मुझे अच्छा लगेगा तो मैं ये कर लेता हूँ या कर लेता हूँ, इज अ वे आउट टू, इज अ वे हाउ यू कैन यूज इट इन अ प्रोडक्टिव वे. डीक्लटरिंग यानी कि अपने कुछ सामान को साफ करना खेलने का इज अनदर टेक्निक दैट यू कैन यूज इन योर ब्रेक. तो आप अपना एक कोई वेबसाइट का जगह, अपनी डाइनिंग टेबल, अपनी वार्डरोब, आप वो धीरे धीरे साथ में कर सकते हो साफ करने में. लाइक अगर आप पढ़ रहे हो एक घंटे के लिए, यू कैन यूज दैट 10-15 मिनट्स टू सी अच्छा ये कपड़े मैं पहनती हूँ कि नहीं, पहन रहा हूँ कि नहीं, चलो कैन आई थ्रो दिस अवे. सो डीप क्लटरिंग एक्चुअली हम चाहे हम चीज़ों को फेंक रहे हैं बट अल्टीमेटली इन योर बॉडी इन योर माइंड यू आर लेटिंग गो ऑफ द थिंग्स दैट यू डोंट नीड, इट्स एक्स्ट्रा बैगेज. तो आप उससे भी अपना स्ट्रेस निकाल सकते हो. हाँ आप अपने एग्जाम में पढ़े हुए जो चाहिए मटीरियल वो तो नहीं निकाल सकते अभी, तो क्यों ना हम कुछ कोई चीज़ साफ कर दें, कोई चीज़ को ऑर्गेनाइज कर दें. बहुत सारे पेन्स होते हैं, बहुत सारे कलर्स हैं, कुछ है तो उनको अगर आप ठीक से रखना चाहो यू कैन यूज दैट ऑल्सो. तो उससे कुछ अच्छा भी हो रहा है घर पर एंड यू आर यूजिंग दैट टाइम टू यू नो डाइवर्ट फ्रॉम योर स्टडीज बट ऑल्सो बी प्रोडक्टिव, कुछ डिफरेंट कर रहे हो आप. Now another question is TV and TV shows and Netflix and all that. क्या ये चीज हमें करनी चाहिए in our brain? Again conscious awareness. अगर आप कुछ बहुत interesting देखोगे जो suspense हो या वो, तो obviously आपका next episode देखने का मन करेगा. So a better choice is if you watch something like कुछ documentary based हो गया या जैसे animal world geographic को उसपे दिखाते हैं करना
बहुत इम्पोर्टेंट है। एंड ये मैं पेरेंट्स की तरफ भी ज़्यादा मुड़ के देख के बोल रही हूँ, बिकॉज आई एम श्योर आज आपके लिए पढ़ाई है, कल काम होगा। एंड आई एम श्योर ये रूम में ऐसा कोई नहीं है जो रोज सुबह उठ के बोलते हैं हाँ मेरे को मेरा काम बहुत पसंद है चलो ऑफिस जाते हैं, नहीं होता है। सो वी नीड टू हैव समथिंग दैट वी आर पैशनेट टुवर्ड्स। यू आर लकी इफ योर पैशन इज टर्निंग इन टू योर करियर एंड ऑल, बट पर्सनली कभी भी बहुत स्ट्रेस आ जाता है कि आपको यू नो यू वांट टू अर्न, यू वांट टू मेक अ नेम फॉर योर सेल्फ एंड ऑल दीस थिंग्स, बट हॉबीज ना बहुत सिंपल होते हैं। आपको कोई एक्टिविटी पसंद है आप वो करो बस, उससे क्या आपको कुछ पैसे मिल रहे हैं तो रिजल्ट मिल रहे हैं ये सब मैटर नहीं करना चाहिए। इट इज जस्ट टू मेक यू फील गुड अबाउट योर सेल्फ, सो प्लीज फॉलो योर हॉबीज। कोई भी एकदम चीज है एंड सी इट्स नॉट नेसेसरी व्हेन आई से हॉबी, अगर आपको डांसिंग पसंद है आप रोज डांस करो, या अगर आपको कुकिंग पसंद है आप रोज कुक करो, बट टू इन्वेस्ट सम टाइम इन दैट एक्टिविटी इन सम वे। फॉर एग्जाम्पल इफ यू से अगर आपको कॉफी पसंद है तो जरूरी नहीं है रोज बैठ के कॉफी पीनी है, यू कैन ऑल्सो रिसर्च अबाउट द टाइप्स ऑफ कॉफी, यू कैन मेक अ ऐसा लिस्ट की आई विल गो टू दीज प्लेसेस एंड हैव अ कप ऑफ कॉफी, यू कैन ऑल्सो डू अ कोर्स जस्ट फॉर योर इंफॉर्मेशन टू नो अबाउट कॉफी। सो इट्स लाइक आप वो चीज में आपको खुशी दे रहे हो तो वो चीज में इन्वेस्ट कर रहे हो। डांसिंग पसंद है सिर्फ डांस करना नहीं, डांस फॉर्म्स के बारे में पढ़ सकते हो, किसी का डांस परफॉर्मेंस देख सकते हो यूट्यूब पे एंड कुछ उससे सीख सकते हो। कोई एक रोज एक यूट्यूब की फिर लाइक कि मैं एक रोज एक स्टेप सीखूंगा फ्रॉम ऑनलाइन सम वीडियो फ्रॉम योर सम एक्टर कोई भी चीज। सो हॉबीज का मतलब होता है यस उसको फॉलो करना फॉर योर पैशन, बट इवन इफ यू इट मेक्स यू फील हैप्पी इवन इफ यू रीड अबाउट इट यू लिसन do something related to that, it keeps you going, it keeps you happy. And at the end of the day, stress kya hai? Stress is basically when you are not happy. So jo aapke happy hormones hote hain, which are serotonin, dopamine, noradrenaline, sorry. But these are the happy hormones of your body. They make you feel good. So wo kam ho jate hain jab aap stress hote hain. यही चीज अगर आप फॉलो कर रहे हो अपने हॉबीज करो तो वो रिड्यूस होएंगे आपके बॉडी में। एंड सी स्ट्रेस आज नहीं होता है, स्ट्रेस में कोई फॉर्म का आता होता है दिस इज लाइफ, बट अगर आप उसके साथ में ऐसी की चीजें करो जो आपको खुशी दे रहा है तो इट कीप्स यू ग्रोइंग, यू कीप ऑन ग्रोइंग विद इट बिकॉज़ देयर इज समथिंग टू लुक फॉरवर्ड टू इन लाइफ। First thing is for those who don't have a hobby yet, identify. Back to socho, kya cheeze khushi deta hai. Okay? And then you can try it out, experience, trial and error karo usme. Shayad aapko pata bhi nahi hoga aapko koi cheez pasand hai. And aaj kal aise bahut forms of milte hain. Aaj art bhi agar aap drawing bhi painting bhi karo to usme bhi itne sare forms hote hain. So figure out. एक्सपीरियंस करो सब चीजें। वन थिंग दैट यू कैन आल्सो ट्राई इन योर हॉबीज एंड कंबाइन इट इज जर्नलिंग। तो आजकल आप लोग देख रहे हो बहुत जर्नलिंग का कॉन्सेप्ट आ रहा है। जर्नलिंग इज नथिंग बट जस्ट हैविंग अ बुक वेयर यू कैन राइट डाउन अबाउट योर फीलिंग्स योर थॉट्स, आपने दिन में क्या किया है अगर पूरा नहीं लिखा जाता है तो कुछ भी समथिंग, सो दैट वन यू रिमेम्बर इट, सेकेंड आप अपने ही माइंड को रियलाइज करवा रहे हो आपके गोल्स आपके विशेष या आपके अगर हम हॉबीज भी लेते हैं आप उसको लिस्ट डाउन करोगे तो बेसिकली आप अपने ही माइंड को बता रहे हो कि ये चीज़ें मैं कर सकती हूँ। पुराने हम हमेशा दे यूज टू बी थिंग व्हाट इज बकेट लिस्ट बनाना, बकेट लिस्ट इज बेसिकली टेलिंग योर ओन माइंड दैट दीज आर द थिंग्स आई वांट टू अचीव एंड डू, सो व्हाई नॉट डू दैट ऑन अ वेरी स्मॉल स्केल बाय मेकिंग दिस small list, like, you know, things that give you happiness, things that you like to do, places you like to go. This is basically what start to journaling is. हम पहले ये भी लिखते थे, dear diary और नीचे, dear diary is basically again आप पढ़ाई करते हो, आपको अकेला लगता है, you want to talk to somebody, write it down, express, use a form of expression. It's not writing, use art. Use drawing, use painting, use music, write down, make poems,
these forms of expression help you. And lastly, we come to relaxation techniques. Now, relaxation techniques, is something जो आपको relax करता है. Again, आपको ये पहचानना बहुत जरूरी है. What is it that relaxes you? It can be meditation. It can also be yoga, asana. It can also be play करना. It can also be something like sadhana. जिसमें हमने अपने ब्रीदिंग पर फोकस किया. इट कैन ऑल्सो बी विजुअलाइजेशन. विजुअलाइजेशन इज वेयर यू जस्ट सिट डाउन एंड इमेजिन समथिंग. तो अगर आपको बीच पसंद है, अगर आपको फॉरेस्ट पसंद है, आपको माउंटेन पसंद है, आप वो चीज़ इमेजिन कीजिए. माना आप एग्जाम टाइम में या चलो जनरली ऑल्सो आप रोज नहीं जा सकते बीच पर, आप रोज नहीं जा सकते माउंटेन्स पर, या कोई भी रीजन की वजह से हॉलीडे पे जाना
स्ट्रेस है, एग्जाम है, एंड ट्रस्ट मी एग्जाम आते रहते हैं, जाते रहते हैं, एक एग्जाम में कम मार्क्स आना या फेल भी हो जाना इज नॉट द एंड ऑफ द वर्ल्ड. और ये मैं पेरेंट्स से भी रिक्वेस्ट करूँगी, हो जाता है, हमारा काम है पढ़ाई करना, बट देर आर बिगर एंड बेटर थिंग्स दैट आर कमिंग इन योर लाइफ. देर आर अदर थिंग्स दैट यू कैन ऑल्सो डू टू फील गुड अबाउट योर सेल्फ. सो आप अपना काम करो, पढ़ाई करो, लेकिन कई बार कम मार्क्स आ जाते हैं, वर्क इट इज नॉट द एंड ऑफ द वर्ल्ड. There is a lot coming in the future that is good for all of you. And lastly, empathy is one thing that I request all of you to. Empathy का मतलब होता है कि आप समझ सको कि दूसरे क्या बोल रहे हैं. Stress होना, अगर बच्चों को stress है तो उनको समझ पाना कि ये एक real stress है. ऐसा नहीं है कि चलो सब बच्चों को होता है तो कोई, आप बैठिए अपने बच्चों के साथ, उसे समझिए एंड उनको सपोर्ट कीजिए. सिमिलरली फॉर योर फॉर द स्टूडेंट्स ऑल्सो टू अंडरस्टैंड खुद के अंदर क्या हो रहा है. स्ट्रेस है, अगर आपको लो लग रहा है, अच्छा नहीं लग रहा है, उसको पहचान लो खुद के लिए एंड दूसरे फ्रेंड्स के लिए भी एंड एक दूसरे की.